बहुत भूख लग रही है मुझे। माँ कुछ खाने को दो ना। माँ कुछ खाओ ना, फिर मैं भी खाऊंगा। हाँ हाँ बेटा, मैं कुछ ढूंढती हूँ खाने के लिए। माँ कहाँ जा रही हो? माँ कहाँ जा रही हो तुम? बेटा मैं इंसानों की बस्ती में जा रही हूँ। ये इंसान क्या है माँ? बेटा जब तुम्हारा जन्म होगा तो फिर तुम देखोगे कि इंसान क्या होते हैं। अच्छा माँ, अच्छा कैसे होते हैं माँ इंसान? कैसे होते हैं? बेटा वो बहुत अच्छे होते हैं, वो बहुत समझदार होते हैं। भगवान ने उनको बहुत सारा दिमाग, समझ दी है। ये बिना कारण जानवरों को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। अच्छा अच्छा माँ, तो अब क्या करेंगे माँ वहाँ बस्ती में जाकर? बेटा वो हमें कुछ खाने को देंगे। अच्छा माँ, वो हमें खाने को देंगे कुछ? फिर तो इंसान बहुत ही नेक है, बहुत अच्छे हैं, बहुत प्यारे हैं माँ, बहुत ही दयालु है ना। बेटा मैं फल खाने लगी हूँ, तुझे भी बहुत अच्छा लगेगा। वहाँ दूर एक इंसान मुझे फल खिलाने के लिए आ रहा है। अच्छा माँ, फल खिलाने के लिए? कौन सा फल माँ? कौन सा फल है माँ? हाँ पाइनएप्पल है बेटा, बहुत स्वादिष्ट फल होता है ये। जब तुम खाओगे तो तुम्हें पता चलेगा। अच्छा माँ, अच्छा ये बहुत ही स्वादिष्ट फल होता है माँ। हाँ बहुत ही स्वादिष्ट फल। इंसान बस पास में आ रहा है मुझे खिलाने के लिए। अच्छा माँ, अच्छा मैं मुंह खोल कर बैठता हूँ माँ। ठीक है माँ, फिर मैं भी खाऊंगा माँ। हाँ हाँ तुम ही तो खाओगे। माँ तुम्हारा पेट चल रहा है माँ, तुम्हारा पेट चल रहा है। माँ ये क्या आग की लपटें? माँ मेरे पास आ रही है माँ। माँ मैं जल रहा हूँ। ये कैसा फल खाया है माँ तुमने? माँ माँ। बेटा किसी इंसान ने फल में बारूद भर के खिला दिया। ओह ओह मेरे बहुत ज्यादा दर्द हो रही है। माँ मेरे भी। माँ तुमने बोला इंसान अच्छा है। माँ तुमने झूठ बोला माँ, इंसान अच्छा नहीं है माँ, इंसान अच्छा नहीं है माँ। माँ इनका तो हमने कोई नुकसान भी नहीं किया माँ। माँ मैं भी मर रहा हूँ माँ, मैं भी मर रहा हूँ। I wish I could save all the animals in the world so they can have a life like this. Humanity is rare, but not humans. Please keep it by saving animals. Don't treat animals as animals. Treat them as living beings. That's what they are.